हमारे पास आई आज एक आर्टिगा, तो उसका अरेस्टर का बैरिंग टूट चुका है, तो गाड़ी होगी खड़ी, तो डालते हैं इसका अरेस्टर का बैरिंग। बेल्ट वगैरह हमने खोल दिया, अरेस्टर खोलते हैं इसका। ये हमारा अरेस्टर खुल चुका है, इसका बैरिंग टूट गया, के अंदर बैरिंग होता है, ये टूट चुका है इसका। एक कंपनी से आया बेचारा परेशान हो गए, तो करते हैं इसका जुगाड़, डालते हैं इसका बैरिंग, फिर करते हैं गाड़ी को ऑन रोड, तो दिखाते हैं फाइनल वीडियो। तो काम हो गया हमारा फाइनली रेडी, तो गाड़ी करते हैं स्टार्ट, फिर करते हैं चेक इसको प्रॉपरली। वही तो ये आपने गलत लगा रखा, तो पोल जैसे गलत लगा रखा आपने वाला। कैसे टेढ़ा मेढ़ा बैठेगा ना, ये प्रॉपर नहीं बैठेगा। ये चेंज किया ना टर्मिनल आपने, चलो इसके बाद में गाड़ी स्टार्ट होगा। टर्मिनेटर भी चेंज हो गया। चलो करो जरा स्टार्ट सर, तो हम करते हैं गाड़ी स्टार्ट। साउंड हमारी होगी बिल्कुल फाइनली ओके। तो हमारा काम हो गया फाइनली रेडी। तो ये है जिसका गाड़ी नंबर, तो मालिक साहब जाने के लिए हो चुके हैं रेडी अब। तो देखते हैं क्या बोलते हैं हमारे बारे में। निक साहब काम कैसा लगा इनको, अच्छा है कि क्या है क्या नहीं है। तो हाँ जी सर, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है ना आपकी? हाँ, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। पहले तो आपने डरा दिया था, क्योंकि मेरा जो काम है ना, मैं 1% में भी वो नहीं करता। जब आपने बोला कि 1% काम नहीं हो सकता है, तब भी मैंने आपको बोला था कि मुझे चाहिए तो 100% चाहिए। पर भाई ने एक काम बहुत अच्छा था भाई के बारे में, मैं आपको बताता हूँ। मैं गोयल मोटर्स भी गया था, तो वहाँ पे उन्होंने मुझे यही बोला था कि वो क्या कहते हैं यार, अल्टरनेटर का वो बेरिंग गया हुआ है। पर यहाँ पे आके आप मुझे वो भी कर सकते थे, पर आपने लूटा नहीं। वो एडजस्टमेंट जो होते हैं, एडजस्टर जो होते हैं, उसका बेरिंग गया होता है, तो भैया ने वो फिट करा दिया और अभी स्मूथली चल रहा है। तो जो मैं जितने भी लोग जो आते हैं, इन पे विश्वास करके आँख मूंद के आ सकते हैं। तो इन्होंने मुझे कहीं लूटने का काम नहीं किया, नहीं तो मैं तो इनसे अल्टरनेटर का बेरिंग वो खुलवाने के लिए आया था। तो धन्यवाद आप। संतुष्ट है ना सर हमारे काम से आप? हाँ, संतुष्ट है। आपने वो आवाज़ भी कम करा दिया, क्योंकि मैंने तो क्या किया, साउंड ओके है ना? हाँ, साउंड भी ओके हो गया है। बाकी यहाँ साउंड सुन लो जी, 0 है जैसे पहले थी। ये तो ऑल्टरनेटर के लिए ही आए थे स्पेशली। मैं क्या ऑल्टरनेटर तो नहीं है सर, कुछ हो रही है, अभी गाड़ी नहीं है, ये जल्दी ऑल्टरनेटर का बैरिंग नहीं जाता है। तो ठीक है, धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस।